I hope I'm able to solve your queries, your issues, and some of क्यों नहीं हो रहा? Hello everyone, once again I am here. যেহেতু নামটো যেহেতু সব ভিডিওজ এটাই কোৱাই যায় হয়নে সবে জানে যেহেতু নামটো so directly welcome to the topic. Today we are going to discuss one of the chapter from 9th standard, that is sound. So today we are just going to discuss some of the topics from sound. The topics are like how it produced, how sounds produced, okay, what do you mean by the reverberation, what are the difference between the echo and the reverberation, okay, and what are the characteristics of sound. So we are just going to look into all these topics. जब आप लोग क्लास 9 पे पहुंचोगे आप लोग को एक चैप्टर मिलेगा साउंड, और उस चैप्टर में देयर आर सो मेनी एक्सपेरिमेंट्स आर देयर. Okay, you have to go through it. Us experiment, one of the experiments are like tuning forks. You have to use the tuning forks. Okay, yate moi likhitu how sound is produced. So sound is produced by vibrations. Okay, sound is produced by vibrations. कभी भी किसी भी particles में जब vibrations आता है तब पैदा होता है क्या? Sound उत्पन्न जिसको कहा जाता है যেনে के प्रोड्यूस হয় মানে সাউন্ড টু কিতিয়া প্रोड्यूस হয় যেতিয়া যিকোনো ইন্টার পার্টিকলস টু যদি আমি সলিড পার্টিকলস যদি ट्यूनिंग फॉक्स যেনে के मैं কৈছো তোমালোকে দুটা ट्यूनिंग फॉक्स যদি एक दूसरा से जब आप लोग टकराएगा ऐसे करके जब टैप करोगे आप लोग, okay, their इंटर पार्टिकल्स विल बी hit with each other and due to that hitting the vibrations will be there. Okay, from that vibration the sounds get produced. ठीक है, समझ में आ रहा है? साउंड जब आप लोग दो ट्यूनिंग फॉक्स को आप लोग जब टकरा after hitting two tuning forks you have to touch to the water particles, due to which some water particles will comes out from the beaker. Okay, next we are going to see the characteristics of sound. Okay, characteristics of sound क्या है? What are the characteristics of sound? As you can see here there are three characteristics of sound: frequency, amplitude and the speed. Okay, अब क्या है frequency, amplitude किसे कहा जाता है और speed का sound से क्या related है? We are going to discuss it with you all. Okay, and so many other things are there. बहुत বস্তু আছে ইয়াতে আমি ডিসকাস কৰিব লাগা. Okay, like you know reverberation মানে কি হয়, echo মানে কি হয়, difference between কি হয় মানে দুইটাৰে মাজত difference to কি কি আছে. So এইবোৰ বস্তু ওপৰত আমি এইটো চ্যাপ্টাৰক লৈ পিনে অলপমান জাস্ট টাচ কৰি পিনে যাম, so that অলপমান হলেও তোমালোকে যাতে আইডিয়াটো পোৱা. Okay, যেহেতু তোমালোকে ক্লাস 9 ত পাবা এবাৰ. Okay, তোমালোকে যেহেতু এবাৰ ক্লাস 9 ত পাবা, so that थोड़ा सा कंसेप्चुअल आप लोगों को आइडिया मिलेगा कि हाँ ये चैप्टर में साउंड जो चैप्टर है उसमें ये सब टॉपिक्स वी हैव टू कवर. आप लोगों को कौन सा टॉपिक्स कवर करना है वो मैं इस वीडियो में बता दूंगा, बट with the help of this video I just want to touch all the highlighted topics so that you can recollect all those hot point in your class. Is that clear to all of you? Okay, so next we are going to discuss about the characteristics of sound. Okay, so here we have frequency, amplitude and the speed. What does it mean? Frequency मतलब क्या है, amplitude माने की आरु speed और माने की हो हितो आमी discuss करिबो गो आइसो. So as we can see here, frequency मतलब क्या है, the total number of waves produced in 1 second is called frequency. ये मैंने बहुत शॉर्टकट में लिखा है, बहुत छोटा से लिखा है, so that I can make you understand this particular topic. Okay, टोटल नंबर ऑफ वेव्स प्रोड्यूस्ड इन 1 सेकेंड, एक सेकेंड में जितना वेव प्रोड्यूस हो रहा है वही है क्या है, फ्रीक्वेंसी. अब यहाँ पे मैंने एक फ्रीक्वेंसी का वेव का एक मैंने ड्रॉ किया है. ठीक है, एज आई एम नॉट सो गुड इन ड्रॉइंग एंड ऑल, सो दिस इज अ लो फ्रीक्वेंसी. ये एक बहुत नीचे, एज আমি সবে জানো যেহেতু वेव কেনেকে যায় নাকি नीचे नीचे से फिर ऊपर, ऊपर से फिर नीचे, लाइक दिस ओनली द वेव्स ट्रबल लाइक दिस. सो साउंड भी क्या है, ऐसा ही ट्रेवल करता है. सो ये जो नीचे से जो जा रहे हैं इसको हम लोग कहेंगे लो फ्रिक्वेंसी. और जोंटू एटू बस्तु एनेके ऊपर गई আছে, सो इट विल बी ए हाई फ्रिक्वेंसी. सो এটা বস্তু জাস্ট মনত রাখিবা তোমালোকে যে टोटल नंबर ऑफ वेव्स प्रोड्यूस इन 1 सेकेंड, एक सेकेंड में जितना टोटल नंबर ऑफ वेव्स प्रोड्यूस हुआ है वही हो जाएगा क्या, उसका फ्रीक्वेंसी. ओके, फ्रीक्वेंसी हमें बुझी पालो. नेक्स्ट वी आर गोइंग टू एम्पलीट्यूड. एम्पलीट्यूड मतलब क्या है, एम्पलीट्यूड को देखो ब्रैकेट में मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, हाइट ऑफ वेव. एम्पलीट्यूड को हम लोग हाइट ऑफ द वेव से भी जान सकता है. ये मैंने शॉर्टकट से लिखा है, मैं बार बार बोल रहा हूँ. ठीक है, मैं कम्प्रेस कर लिखी थी जस्ट टू मेक यू अंडरस्टैंड दिस. एम्पलीट्यूड मतलब क्या है, डिफाइन
साउंड इज लाउड और सॉफ्ट। एम्पलीट्यूड मतलब क्या है, एक साउंड को ये डिफाइन करता है वेदर द साउंड इज लाउड और सॉफ्ट। এটা সাউন্ডটো কিমান লাউড হয় বা কিমান সফট হয় এইটো আমাক ডিফাइन करे কোনে, एम्पलीट्यूड है। सपोज ये मैंने दो चार्ट्स बनाया है, ये बहुत, इसका जो आप लोग देखोगे द डिस्टेंस बिटवीन टू एंड्स आर लाइक सो मच, राइट? सो दैट इज द ओनली रीजन व्हाई दिस साउंड वेव इज क्वाइट सॉफ्ट एज कंपेयर टू द दिस वन। इटू जो हम साउंड बहुत जिगजैग गया है ना, ये साउंड अगर हम लोग देखेगा बहुत, मतलब उसका कंप्रेशन और रेरफेक्शन क्या है, उनका बीच में ज्यादा डिस्टेंस नहीं है एज कंपेयर टू द फर्स्ट वन। सो यहां पे क्या है, ये इसका एम्पलीट्यूड क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा एज कंपेयर टू द प्रथमत के बेसी हो जाए इटू। सो हाइट ऑफ द वेव भी हम लोग बोल सकता है इसका, उसको भी हम लोग क्या बोलेंगे, एम्पलीट्यूड कहेंगे। नेक्स्ट वी हैव द स्पीड, है ना? स्पीड हम साउंड द डिस्टेंस बाय विच कंप्रेशन और रेरफेक्शन ऑफ वेव ट्रेवल्स पर यूनिट टाइम इज कॉल्ड द साउंड स्पीड। मतलब यहां पे ये बोला गया है द डिस्टेंस बाय विच, एक सेकंड में कितना कंप्रेशन या फिर कितना रेरफेक्शन वेव ट्रेवल कर रहा है पर यूनिट टाइम, वही हो जाएगा क्या, साउंड का स्पीड। और साउंड का स्पीड आप सभी को पता है, इट विल बी अ डिस्टेंस अपॉन टाइम, एज आई हैड आल्सो रिटन हियर। स्पीड इज इक्वल्स टू डिस्टेंस अपॉन टाइम। सो एक सेकंड में कितना कंप्रेशन और रेरफेक्शन हो रहा है, उस वेव ट्रेवल हो रहा है, दैट विल बी द स्पीड ऑफ अ साउंड। ओके, एंड यस, वन मोर थिंग, आई जस्ट वांट टू शेयर वन कोट विथ यू, जो कि मैंने आज सुबह ही पढ़ा था। वो कोट है, अपने आज को देखकर कभी हार मत मानना, राइट? अपने आज को देखकर कभी भी हार मत मानना, तुम कल क्या बनोगे इसका अंदाजा तुम्हें भी नहीं पता। सो आई जस्ट वांट टू टेल यू दैट आज आपका अगर समय खराब चल रहा है, डोंट लूज योर होप। ओके, आपको खुद पता नहीं है आप कल क्या बनने वाले हो। सो जस्ट बिकॉज आज आपका अच्छा नहीं चल रहा है, ये समय थोड़ा सा अच्छा नहीं चल रहा है, यू आर फेसिंग सो मेनी इश्यूज, सो मेनी प्रॉब्लम्स, इट डजंट मीन आपका कल भी अच्छा नहीं जाएगा। ठीक है, मुझे ही देख लो, सी आई डिडंट इवन, आई एम नॉट लाइक अ यूट्यूबर और समथिंग लाइक दैट। मैंने इस चैनल को बनाने में ज़्यादा दिन भी नहीं हुआ है, बट आई एम सरप्राइज टू know that I have 90+ subscribers. See, it's all because of my students, isn't it? My students, my well-wishers. So এইটো বস্তু মই কেতিয়াও এক্সপেক্ট কৰা নাছিলোঁ, যিহেতু মোক ইমান মানে মোৰ কাৰণে বহুত ডাঙৰ কথা, 90+ subscribers লাইক বহুত, হয়নে? মই ভাবাই নাছিলোঁ এইখিনি। So for me it's a very huge thing, and keep working on yourself, keep working on you. Okay, अच्छा दिन आएगा, আশা নহয়, বিশ্বাস আছে, হয় নে? So that's all for today. Thank you so much. And yes, one more thing, we will complete this chapter on the very next video. So stay tuned. Thank you so much.